बहुत बहुत धन्यवाद माननीय सभापति महोदय। मैं आपके माध्यम से सरकार का ध्यान अत्यंत महत्वपूर्ण सामाजिक न्याय के विषय की ओर आकर्षित कराना चाहता हूं, जो देश भर में निवास कर रहे कुम्हार शिल्पकार प्रजापति समाज से जुड़ा हुआ है। महोदय, कुम्हार समाज प्राचीन काल से ही भारत की सभ्यता का अंग रहा है। ये समाज हजारों वर्षों से मिट्टी के बर्तन, पारंपरिक शिल्प और ग्रामीण अर्थव्यवस्था की रीढ़ की हड्डी के रूप में कार्य करता आया है। लेकिन आज विडंबना ये है कि यही समाज आर्थिक, शैक्षणिक और सामाजिक स्तर से अत्यंत पिछड़ा हुआ है। महोदय, मेरी लोकसभा जौनपुर है। मैंने जौनपुर में देखा है इस समाज की हालत के बारे में कि न पढ़ाई की, बच्चों की गरीबी की अच्छी सुविधा है, न रोजगार की सुविधा है। माननीय महोदय, उत्तर प्रदेश के शासन आदेश संख्या 87/26/3/2014 को माननीय उच्च न्यायालय ने भी आदेश दिया है और माननीय सभापति महोदय, वर्ष 2005 में तत्कालीन मुख्यमंत्री माननीय मुलायम सिंह यादव जी ने भी प्रजापति समाज को अनुसूचित जाति में रखने के लिए भेजा था और किया था। उनका जाति प्रमाण पत्र भी बनने लगे थे। उसके बाद हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जो मुख्यमंत्री थे श्री अखिलेश यादव जी, उन्होंने भी अपने सरकार में प्रजापति समाज को अनुसूचित जाति में शामिल करने के लिए पत्र लिखा था। महोदय, वर्तमान में उत्तर प्रदेश में अनुसूचित जाति को 21% का रिजर्वेशन प्राप्त है। यदि प्रजापति समाज सहित अन्य पिछड़ी जातियों को अनुसूचित जाति में पढ़ने की आशंका उत्पन्न होती है, उनका रिजर्वेशन घटने की उम्मीद होती है, तो मैं सदन के माध्यम से निवेदन करना चाहता हूं कि सरकार अनुसूचित जाति के आरक्षण के प्रतिशत को आबादी के हिसाब से बढ़ाए और बढ़ा करके जो गरीब और कमज़ोर लोग हैं उनको न्याय देने का काम करें। माननीय सभापति महोदय, एक मेरा कागज। माननीय सभापति महोदय, मेरी सरकार से अपील है कि उत्तर प्रदेश में कुम्हार समाज को अनुसूचित जाति की सूची में शामिल किया जाए। इस संबंध में आवश्यक अधिसूचना जारी की जाए। इसके पश्चात पूरे देश में एक रूपता करते हुए इसे भारत सरकार की अनुसूचित जाति की केंद्रीय सूची में शामिल किया जाए। जब तक ये समाज की प्रक्रिया पूर्ण न हो, तब तक इस समाज को शिक्षा, रोजगार और समाज की कल्याणकारी योजनाओं में अंतरिम लाभ प्रदान करने की कृपा की जाए। अतः मैं सरकार से निवेदन करता हूं कि इस समाज की दयनीय हालत को देख करके इन्हें अविलंब अनुसूचित जाति की सूची में डाला जाए। बहुत बहुत धन्यवाद।